लें जी, माशाल्लाह से हमारी जो है टी वो रेडी हो चुकी। चेक करें आप, इस पे अच्छा सा फ्लेवर आया हुआ है। ये चेक करें जैसे घी डाला हो, नहीं, हमने जो इंग्रेडिएंट डाले हैं ये उसका कलर है और उसका असर है। ये देख लें, मैंने बच्चों के लिए भी कप में डाली है। ये बच्चों का हमारा कप है। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं इससे कि बच्चे भी ये चाय पीते हैं, कितनी फ़ायदेमंद है ये चाय। उम्मीद करती हूँ आप मेरी चाय की जो रेसिपी ज़रूर ट्राई करेंगे और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे। चलें जी, दुआओं में याद रखें और रेसिपी स्टार्ट करते हैं जी। कौम व्यूवर कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। चूँकि सर्दी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है तो मैंने सोचा आप लोगों के लिए सबसे बेस्ट जो है रेसिपी चाय की शेयर की जाए, ताकि आप सर्दी से, नज़ले ज़ुकाम और गला ख़राब होने से बच सकें। चले जी स्टार्ट करते हैं। लें जी, हमने 1 कप पानी का जो अच्छे से गर्म कर लिया है। अब उसमें ये इंग्रेडिएंट सारे जाएंगे। आप लोग ज़रा गौर से देख लें क्या क्या चीज़ें हैं ये इसमें हम ऐड करेंगे। जब अच्छे से पानी पक जाए फिर हम इसमें पत्ती ऐड करेंगे। 2 से 3 मिनट जब अच्छे से इनका कलर और असर निकल आए। जेले जी, माशाल्लाह से कलर अच्छे से निकल आया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे जी पत्ती, इसका भी अच्छे से कलर निकल आए। आप गुड़ ऐड करना चाहते हैं गुड़ कर लें, चीनी ऐड करना चाहते हैं चीनी ऐड कर लें, वो आपकी मर्ज़ी है। ये लें जी, आप कलर चेक कर सकते हैं, ज़बरदस्त कलर आ चुका है। आप लोगों ने इन चीज़ों का अच्छे से कलर निकालना है पानी में, फिर ही असर होगा। ये नज़ले ज़ुकाम के लिए बहुत मुफीद है, गला भी ख़राब नहीं होगा और सर्दी से आपको बचाएगा। आप ठंडा पानी पिए, जो मर्ज़ी करें, लेकिन ये आपको सेफ़ रखेगा। इसमें जो जो इंग्रेडिएंट्स मैंने डाले वो सारे ही आपके लिए बेनिफिशियल साबित होंगे इंशाल्लाह। और ज़रूर आप दिन में 1 कप इसका ज़रूर इस्तेमाल करें। लें जी, हमारा जो कहवा है वो अच्छे से रेडी हो चुका है। अब इसमें हम ऐड करेंगे जी दूध। मैंने 2 कप के हिसाब से रेडी किया है। आप लोग अपने कप, जितने कप बनाने हैं उस हिसाब से इंग्रेडिएंट में इजाफ़ा कर सकते हैं। अब अच्छे से इसको उबाला आने देना है। चीनी हमने तब ऐड करनी जब इसको 1-2 बॉयलें आ जाएं। हमारे इसमें जो जो मैंने इंग्रेडिएंट्स डाले हैं वो हमारे किचन की ही चीज़ें, कुछ भी बाहर से नया नहीं मंगवाया ना नहीं लिया। जितनी सर्दी है आप दिन में 1 कप पी लें, यकीन मानिए आपको सारा दिन सर्दी नहीं लगेगी, नज़ला ज़ुकाम नहीं होगा। क्योंकि मैं तो मोस्टली यूज़ करती हूँ। अब मैंने बनाई है तो शरबत में इसे यूज़ भी तो करूँगी ना, फेंक तो नहीं दूँगी ना। तो कुछ भी बाहर से नहीं आया और ना ही कुछ नया है कि आप लोग ख़रीद नहीं सकते, ट्राई नहीं कर सकते। तो उम्मीद करती हूँ आप लोग ज़रूर ट्राई करेंगे और ये बहुत बहुत फ़ायदेमंद चाय है। चलें जी, अभी इसको हम तेज़ फ्लेम करते हैं ताकि जल्दी इसको उबाला आना शुरू हो जाए। लें जी, फाइनली हमारी जो चाय है उसने जी जोश मारना स्टार्ट कर दिया है। वाह, ज़बरदस्त, आप चेक कर सकते हैं, ज़बरदस्त इसका कलर है। उम्मीद करती हूँ आप लोग ज़रूर ट्राई करेंगे। और इसमें अब लास्ट पे ऐड करेंगे चीनी। आप गुड़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, जो भी आपको सूट करती है या जो आपको पसंद हो आप वही इसमें ऐड कर सकते हैं। ज़बरदस्त कलर आ गया है, ज़बरदस्त। लें जी, चीनी भी ऐड कर दी हमने। हमारी फाइनल जो है चाय स्पेशल रेडी हो चुकी है। आप चेक कर सकते हैं, कलर भी बहुत खूबसूरत आ गया। चलें जी, अब हम इसे सर्व करेंगे इंशाल्लाह और आपको इसका फ़ाइनल जो है, इसकी फ़ाइनल लुक भी चेक करवाते हैं। अभी तो भाफ़ है, आपको नज़र नहीं सही आ रही, अभी आपको चेक करवाते हैं। चले जी, सर्व करते हैं जी। माशाल्लाह से हमारी जो है टी वो रेडी हो चुकी। चेक करें आप, इस पे अच्छा सा फ्लेवर आया हुआ है। ये चेक करें जैसे घी डाला हो, नहीं, हमने जो इंग्रेडिएंट डाले हैं ये उसका कलर है और उसका असर है। ये देख लें, मैंने बच्चों के लिए भी कप में डाली है। ये बच्चों का हमारा कप है। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं इससे कि बच्चे भी ये चाय पीते हैं, कितनी फ़ायदेमंद है ये चाय। उम्मीद करती हूँ आप मेरी चाय की जो रेसिपी ज़रूर ट्राई करेंगे और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे।